ये प्यारा तोता इस ट्रेन की पटरी पर एक नारियल का पेड़ लगाता है, फिर इस नारियल के पेड़ पर पानी को डालता है, फिर पेड़ धीरे धीरे बड़ा होने लगता है, अब उसमें बहुत सारा नारियल लगने लगता है, फिर तोता मजे से नारियल का पानी पीने लगता है, तभी अचानक ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने के लिए बहुत कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन नारियल के पेड़ से टकरा जाती है और नारियल का पेड़ टूट के बिखर जाता है। फिर कुछ समय बाद उसी नारियल के पेड़ पर एक छोटा पेड़ निकल जाता है, लेकिन तोता फिर भी रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक नहीं की।